दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है योर फार्मासिस्ट। मैं हूं कमलेश। चलिए आज हम बात करने हैं ये ड्राई कफ के बारे में, या फिर जनरल भाषा का सूखी कफ खांसी के बारे में, या फिर कभी कभी लोग और जनरल अगर आप देहातों में बात करें तो काली खांसी लोग कहते हैं। चलिए तो उनके लिए मैं, अगर आपके बच्चे को ड्राई कफ है या फिर सूखी खांसी है, तो एक मैं सिरप आपके सामने पेश कर रहा हूँ जो कि आप मेरे हाथ में, जिसका नाम है एलेक्स जूनियर। ये मेनली ड्राई कफ में यूज होता है। चलिए बात करते हैं इसके केमिकल कंपोजिशन की। तो पहला, अगर आप इस ड्रग को 5 ml कंटेन करते हैं तो आप कितना ड्रग का कंजप्शन करते हैं इन सिरप में। चलिए, पहली जो ड्रग है वो है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड IP 5 mg, और जो दूसरा ड्रग है क्लोरफेनरामाइन मैलिएट IP। चलिए बात करते हैं अब इसके फंक्शन की। जो पहला ड्रग है वो है डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड। ये मेनली एक एंटी एलर्जिक ड्रग है जो कि हिस्टामिन को ब्लॉक करता है। मतलब ये हिस्टामिन ऐसा एक हमारे बॉडी में केमिकल सब्सटेंस है, अगर बॉडी के किसी भी पार्ट में अगर इसकी मात्रा एक्सेस हो गई, किसी भी इरिटेशन या एलर्जी के कारण एक्सेस होगी, तो वो स्वेलिंग, इचिंग और रेडनेस का कॉज करता है। अगर हम बात करें दूसरी ड्रग की, जो है क्लोरफेनरामाइन मैलिएट, जो ये है मेनली कफ को ये टारगेट करता है। जो यार कफ सेंटर जो हमारे ब्रेन में होता है, कफ सेंटर, उसको ही सप्रेस करता है, जिसके कारण हमको खांसी आना बंद कर देती है। इसका बहुत ज़्यादा एडवांटेज होता है। अगर आपके बच्चे को रात में ज़्यादा खांसी आती है एज कंपेरिजन टू दिन में, तो आप इस ड्रग को यूज कीजिए, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। अगर मेनली होता है बच्चों में, अगर बच्चों को खांसी आ रही है तो उसके साथ साथ भी उसको फीवर और हेडेक का भी होता है। तो मैंने पहले ही वीडियो में LD-J6 सिरप के बारे में बताया है। अब इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए अब हम बात करते हैं एलेक्स जूनियर की डोजेस की। अगर आप डोज अगर चाइल्ड के दे रहे हैं तो आप 1 टीस्पून दीजिएगा दिन में 3 बार। अगर आप एडल्ट को दे रहे हैं तो 2 से 3 चम्मच दीजिएगा दिन में 3 बार। और इसका अगर आपको इफेक्ट चाहिएगा तो 4 से 5 दिन में कम्प्लीटली आप काली खांसी या सूखी खांसी से आपको राहत में मिल जाएगा। अगर आप पहले जो मैंने बताया LD-J6 अब दोनों साथ में लेते हैं तो बहुत ही जल्दी इफेक्ट शो करता है, क्योंकि वो फीवर और उसका ट्रीटमेंट साथ में करता है। चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए। अगर ऐसे ही वीडियो आपको चाहिए मेडिसिन से रिलेटेड, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।